पतंग चुकी सानू की चुके भाई साहब लोगों ने सब आवाज है कि मुर्गी ना खाओ, मुर्गी निरी मौत जे। GPS का अटैक होता है मुर्गी से, जिससे बंदा पैरालाइज होता है। इसका इलाज 10 लाख के 5 टीके हैं। यहाँ पूरा ब्लड चेंज कराएं, ब्लड चेंज कराने के लिए भी 4.5 लाख रुपए चाहिए, नहीं तो 10 लाख के 5 टीके हैं, 2 लाख का 1 टीका है, और इसका इलाज कोई भी नहीं है। मुर्गी ना खाओ, बस सबको ये कहता हूँ। आप कब से इन्वॉल्व है? मुझे ये 25 दिसंबर को अटैक हुआ था, और आज मुझे 3 माह हो गए बिस्तरे पड़े हैं। मैं चौथे माह में उठ रहा हूँ चलना। ये मेरी हिम्मत है, विल पावर। बूढ़ा बंदा वो सर्वाइव नहीं करेगा, जवान बंदा सर्वाइव कर जाएगा, बूढ़ा बंदा नहीं सर्वाइव करेगा। आपके जिस्म के हिस्सों से गोश्त से ब्लड निकाला जाता है, तकलीफ दे अमल है। आप सबको कहता है मुर्गी ना खाओ, बस ये मौत का सबसे बड़ा। अगर खाना मरना चाहते हो तो मुर्गी खाना शुरू कर दो। मुर्गी नुकसानदेह है, सब भाइयों से यही तमाश है कि बनाता है नुकसानदेह। अब मैं ये सवाल सर जी, ये मुर्गियां सारी मरी हुई हैं और ये इसी तरह ही बिक जाती हैं, शवारमे वाले खाते हैं। और कौन कौन ले जाता है ये बताएंगे? जो चिकन टिक्का लगाते हैं, चिकन टिक्का और होटल वाले शवारमा शुमा इनका ही बनता है। वेरी, ये 8 रुपए किलो आता है पीछे से, ये 8 रुपए किलो बिकता है, आता है, और 100 रुपए किलो बिकता है। वेरी गुड, शुक्रिया भाई, मेहरबानी।